الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابه المكرمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أيام معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون صدق الله مولانا العظيم بارگاہ رسالت میں درود پاک کا ہدیہ پیش کرنے کے ساتھ اللهم صل على سيدنا وشفينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا وشفينا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله روزے سے متعلق دو آیات کریمہ کی میں نے تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام اے ایمان والو تم پر روزے فرض کر دیے گئے کما کتب علی الذین من قبلکم جیسا کہ تم سے پہلے امتیوں پر فرض کیے گئے تھے لعلکم تتقون تاکہ تم اس روزے کے ذریعے اپنے آپ کو جہنم سے بچا سکو اس آیت کریمہ سے پتہ چلا کہ یہ روزہ صرف امت مصطفیٰ ہی پر صلی اللہ علیہ وسلم فرض نہیں ہوا بلکہ اس امت سے پہلے بھی جو امتیں اس دنیا میں آئیں ان سبوں پر بھی روزے فرض کیے گئے چاہے اس کی مقدار اس کی تعداد اس کی نوعیت کچھ بھی رہی ہو لیکن ان لوگوں پر بھی فرض کیے گئے ہمارے اوپر بھی فرض کیے گئے روزہ بتدریج آہستہ آہستہ فرض کی منزلوں سے گزارا گیا ہے یہ نہیں کہ ایک ہی مرتبہ 30 دن کے ایک مہینے کے روزے مسلمانوں پر فرض کر دیے گئے ایسا نہیں ہوا بلکہ جیسے دوسرے ارکان اسلام آہستہ آہستہ فرض کیے گئے تھے کبھی کچھ کم تھا پھر کچھ بڑھا پھر کچھ بڑھا پھر کچھ بڑھا پھر ارکان جا کر کے پورے ہوئے اسی طریقے سے روزہ بھی پہلے کچھ فرض ہوا پھر کچھ فرض ہوا پھر کچھ فرض ہوا اس کی مختصر تفصیل یہ ہے کہ جس طریقے سے مسلمانوں پر سب سے پہلے کلمہ پڑھنا فرض ہوا ارکان اسلام میں صرف کلمہ پڑھنا تھا جب اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن پاک کی آیتیں نازل ہوئیں اور آپ کو تبلیغ کا حکم اللہ تعالی نے دیا وانذر عشیرتک الاقربین اے محبوب آپ اپنے قریبیوں کو ڈرائیے اللہ کی طرف بلائیے تو اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سب سے پہلی تقریر کوہ صفا پہ کی ہے اس میں آپ نے یہی ارشاد فرمایا یا ایہا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا اے لوگو تم لوگ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کہہ لو کامیاب ہو جاؤ گے اس سے یہ معلوم ہوا کہ پہلے پہل مسلمانوں پر صرف کلمہ پڑھنا فرض تھا ارکان اسلام میں صرف رکنے کلمہ تھا کلمہ پڑھ لینے کے بعد آدمی مسلمان ہو جاتا
अगर उसके बाद मर भी गया तो वो जन्नती है। हालांकि एक वक्त की नमाज नहीं पढ़ा, रोजा नहीं रखा, जकात नहीं दी, हज नहीं किया, ये सब जो फराइज़ इस्लाम हैं, ये अभी फर्ज ही नहीं हुए थे। लिहाजा जिसने उस वक्त सिर्फ कलमा पढ़ लिया और अगर वो राहिए मुल्के आदम हो गया, मौत की तरफ चला गया, तो फिर उसके लिए जन्नत का दरवाजा खुला हुआ है। कलमा के बाद मुसलमानों पर रोज नमाज फर्ज हुए, रोजा नहीं नमाज। कलमा के बाद मुसलमानों पर नमाज फर्ज हुई और वो भी तकरीबन 11-11.5 साल के बाद। इस 11-11.5 साल के अरसे में जो लोग भी मुसलमान हुए, सिर्फ कलमा पढ़ा, नमाजें नहीं पढ़ी, अगर वो मर गए तो अल्लाह के महबूबों में उनका शुमार हो गया। 11.5 साल के बाद नमाज की फर्जियत हुई। अब उसके बाद नमाज पढ़ना भी मुसलमानों पर फर्ज हुआ। कोई मुसलमान अगर बगैर नमाज के इस दुनिया से चल बसे तो नमाज की उससे पूछ होगी, उससे सवाल होगा, क्योंकि नमाज फर्ज हो चुकी थी। नमाज के बाद रोजों की फर्जियत हुई, जकात की फर्जियत हुई, जिहाद की फर्जियत हुई, हज की फर्जियत हुई। इस तरीके से तमाम अरकान मिलकर के अरकान इस्लाम कहलाए। इसी तरह रोजे भी पहले पहल मुसलमानों पर सिर्फ 10वीं मुहर्रम के रोजे फर्ज थे, साल में एक दिन का रोजा, 10वीं मुहर्रम का, अशरे आशूरा का रोजा फर्ज था। उसके बाद हर महीने की अय्याम बैद, यानी चांद की 13, 14, 15 तारीखों के रोजे ये मुसलमानों पर फर्ज किए गए। यहां तक के यह आयत करीमा जो अभी मैंने तिलावत की है, ये बाद में नाजिल हुई। तो पहले एक दिन का रोजा फर्ज था, फिर हर महीने में 3-3 दिनों का रोजा फर्ज हुआ, फिर उसके बाद रमजान का रोजा फर्ज हुआ, और रमजान के रोजा फर्ज होने में भी दो बातों का और रद्दो बदल हुआ है। एक तो ये कि अगर सोने से पहले कोई खा ले तब तो ठीक है, लेकिन सो जाने के बाद, आंख लग जाने के बाद, नींद आ जाने के बाद खाना खाना हलाल नहीं था मुसलमानों को, जायज नहीं था मुसलमानों को। हजरत सरमा रदी अल्लाह ताला अन्हु का जो वाकया पेश आया, उसके बाद से रात को मुसलमानों के लिए खाना भी, खाने की भी इजाजत हो गई। यहां तक के सुबह सादिक तक वो चाहे 10 मरतबा सोए, 10 मरतबा जागे, हर मरतबा अगर वो चाहे तो खा सकता है, उसकी इजाजत हो गई। उसके बाद भी कुछ तब्दीली आई, और वो तब्दीली ये थी कि कोई भी मुसलमान रमजान की रातों में अपनी बीवी के पास नहीं जा सकता था, बीवी मियां बीवी के ताल्लुकात कायम नहीं कर सकता था, इसकी ममानियत थी। लेकिन हजरत सय्यदना उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो पर अल्लाह ताला हजारों हजार रहमतें नाजिल फरमाए कि उन्होंने इस काम को अंजाम देकर कयामत तक के मुसलमानों के लिए उसका रास्ता खोल दिया। अब उसकी भी इजाजत हो गई। तो इस तरीके से रद्दो बदल हुआ है रोजे के अंदर भी। अल्लाह तबारक व ताला ने यहां कुछ और तब्दीलियों का जिक्र फरमाया। दुरूद पाक पढ़िए। اللهم صل على سيدنا وشفينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وشفينا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله। اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تمہارے اوپر روزے فرض کیے گئے۔ کتنے روزے فرض کیے گئے؟ ایام معدودات، گنتی کے چند دن ہیں، گنتی کے چند دن ہیں، یعنی پورے साल में जो 12 महीना होता है, अगर आप गौर कीजिए तो सिर्फ रमजान ही एक ऐसा महीना है जिसको मुसलमान रोजाना गिनता रहता है। रोजाना बच्चे भी बता देंगे, भाई 9 रोजे आज हो गए, आज हम लोग 10वीं की सहरी खाएंगे, कल 10 रोजे हैं। तो यही एक महीना ऐसा है कि जिसकी गिनती होती है, और अल्लाह ताला फरमाता है अय्याम मादूदात,
वो गिनती के चंद दिन हैं। और चंद दिन इसका नाम क्यों रखा है कि चांद के हिसाब से तकरीबन 355 दिन का एक साल होता है चांद के हिसाब से। उसका हिसाब तो हम नहीं जानते हैं, उसका अजीब गरीब हिसाब है, लेकिन लोगों ने उसी को आसान समझ लिया है। हालांकि उसका हिसाब जो है वो महीने के एतबार से, कोई महीना 28 का होता है, कोई 30 का होता है, कोई 31 का होता है, और चार साल के बाद एक महीना 29 का भी होता है। तो चार दिनों के दरमियान उसका महीना घिरा हुआ है और हमारा महीना सिर्फ दो दिनों में घिरा हुआ है, या तो 29 या 30 या 29 या 30। नहायत आसान हिसाब था मुसलमानों का ये चांद के महीनों का, लेकिन इसको लोगों ने गड़बड़ कर दिया, खराब कर दिया। तो 355 दिन में सिर्फ 30 दिन अगर आप अलग कीजिए तो 355 के मुकाबले में ये 30 दिन गिनती के होते हैं, ये 30 दिन गिनती के होते हैं। और अगर सूरज के हिसाब से भी महीने का हिसाब रखिए तो 360 दिन होते हैं। 360 दिन ये सूरज के हिसाब से पूरे साल के होते हैं। तो 30 दिन का रोजा हमने रखा और अल्लाह ताला फरमाता है मन जा बिल हसनते फलहु अशरो अम्सालिहा, जो नेकी के तरफ आया, नेक काम किया, तो उसको एक नेकी का सवाब 10 मिलेगा कम से कम। 70 भी मिल सकता है, 700 भी मिल सकता है, अल्लाह चाहे तो 7000 भी मिल सकता है, उससे ज्यादा भी मिल सकता है, लेकिन कम से कम 10 मिलेगा। तो 30 आपने रखा, कम से कम 10 एक एक रोजे का सवाब मिला, तो कुल मिलाकर के ये 300 हुए। 30 धाम में 300 हुए, 300 सवाब तो ये हो गए। और उसके बाद रमजान के बाद 6 रोजे ये प्यारे मुस्तफा ने अपनी तरफ से डाल दिए। अब 6 को अगर 10 से हम जरब देते हैं तो 60 सवाब उसके हुए या 60 रोजे उसके हुए। 30 के 300 रोजे हुए और 6 के 60 रोजे हुए, गोया के 360 अभी भी पूरे हैं। अगर कोई आदमी सही तरीके से रमजान का रोजा रखे और उसके बाद शश ईद का रोजा रख ले तो गोया के साल भर वो रोजा रखता रहा और वो सौमुद्दहर कहलाया। तो अल्लाह ताला फरमाता है याम मादूदात, देखने में तो ये गिनती के दिन हैं, लेकिन अगर सवाब के एतबार से देखो तो साल भर में इसका सवाब फैला हुआ है। दुरूद पाक पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लम सलातुन व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह। गिनती के चंद दिन है जिसमें तुम्हें रोजे रखने हैं, और वो गिनती के दिन कौन है? रमजान का महीना है, वो बाद में आ रहा है। अब उसके बाद 2-3 मसले अल्लाह ताला अपने नेक बंदों को इरशाद फरमाता है, 2-3 सहूलतें देता है। उसमें पहली सहूलत, फमन कान मिनकुम मरीदन औ अला सफरिन फइद्दतुम मिन अय्यामिन उखर, अगर रोजे के जमाने में कोई तुम में से बीमार हो, रोजे के जमाने में बीमार हो, औ अला सफरिन या उन अय्याम में कोई सफर पर हो, सफर कर रहा हो, तो उसको इस बात की इजाजत दी जाती है कि वो अपने रोजे को मुअख्खर कर ले, अभी चाहे तो न रखे और बाद में उसकी कजा कर ले। फइद्दतुम मिन अय्यामिन उखर, उसकी कजा बाद में कर ले, बाद में वो रख ले। या अल्लाह ताला ने इसलिए यह हुक्म दिया है कि मुसलमानों के साथ अल्लाह आसानी चाहता है, दुश्वारी में मुसलमानों को नहीं डालना चाहता। तो अल्लाह ताला तो मुसलमानों को आसानियां दे रहा है और मुसलमान खुद दुश्वारी मोल ले रहा है। तो अल्लाह ताला ने फिर फमन कान मिनकुम मरीदन, तुम में जो आदमी मरीज हो, बीमार हो, ये नहीं कि बीमार बन जाए, बहुत से लोग रोजे के आने से पहले बीमार बन जाते हैं, तो ये बनने वालों के लिए सहूलत नहीं है, बल्कि जो बीमार वाकई में है, ऐसी बीमारी उसको है कि या तो रोजा रखने से उसकी बीमारी बढ़ जाती है या रोजा रखने से उसकी बीमारी तूल पकड़ लेती है,
लंबी हो जाती है, दिन खींच लेते हैं, बीमारी लंबी हो जाती है, तो उसके लिए अल्लाह ताला इजाजत दे रहा है कि वो अगर चाहे तो इस रोजे की कजा कर ले। औ अला सफरिन, और अगर वो सफर पर है, ये नहीं कि सफर का इरादा किया तो उसको छूट दे दी गई, नहीं, इरादा करने वालों को छूट नहीं है, बल्कि जो सफर में है। कभी कभी कुरान पाक में अला जो है वो फी के माने में आया है, और कहीं फी जो है वो आला के माने में आया है। तो यहां है औ अला सफरिन, चाहे वो सफर पर हो यानी सफर में हो, सफर कर रहा हो। कुरान पाक में एक जगह अल्लाह ताला ने फरमाया कुल सीरू फिल अर्दे, ए महबूब आप कह दीजिए कि ऐ लोगों जमीन में सैर करो। तो जमीन में तो सैर नहीं होता है, जमीन पर सैर होता है। तो कभी कभी फी अला के माने में आता है और अला फी के माने में आता है, ये कुरान पाक के अंदर ऐसा हुआ है। तो यहां अला फरमाया जिसका माना यह है कि फी, जो आदमी सफर की हालत में हो और रोजा नहीं रख सकता है, रोजा रखने में उसे तकलीफ होती है, तो उसे चाहिए कि वो अपने रोजे को मुअख्खर कर ले और बाद में उस रोजे की कजा करे। वअलल्लज़ीन युतीकूनहु फिद्यतुन ताम मिस्कीन, और जो रोजा रखने की ताकत ही नहीं रखता है, कुछ लोग ऐसे भी होंगे बूढ़े लोग या बहुत बीमार लोग कि जिनको अब जीने की उम्मीद नहीं, जिंदगी की आस नहीं, उसके बारे में अल्लाह ताला फरमाता है वअलल्लज़ीन युतीकूनहु फफिद्यतुन ताम मिस्कीन, जो रोजा रखने की ताकत ही नहीं रखता है तो उसके लिए एक मिस्कीन का फिदिया है, एक रोजे के बदले एक मिस्कीन का फिदिया है। तो अब ये तीन मसले लगातार इसके अंदर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाए हैं। इंशाअल्लाह तबारक व ताला इन तीनों मसले की वजाहत आइंदा दो तीन दिनों में मैं आपके सामने पेश करने की सआदत हासिल करूंगा। अल्लाह तबारक व ताला हमें और आपको इस पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़े सय्यदना मौलाना मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही अजमईन बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन।